लेकिन एक सेकंड। अभी शाम का समय है और बज है शाम के 4:30। तो क्या नाचो मैं? और मेरे तो पानी बहुत आ रहा है और लाइट भी कट चुका है। और क्या बताएं, और क्या बताएगा, क्या हो रहा है। इसको बोला मैंने चलो मेरी अपनी वीडियो बनाते तुम नहीं। ओह माय गॉड। अब बहुत ज्यादा बारिश हो रहा है गाइस, लाइट भी नहीं है, मेरे फोन में बैटरी भी नहीं है। तो क्या नाचो मैं? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।